जंगल में टैनी नाम का एक तोता रहता था। उसका एक छोटा सा खेत था और एक दिन वो खेत में बीज बो रहा था। रेन रेन जल्दी आना रेन, थोड़ा पानी बरसाना रेन, जल्दी बीज उगाना रेन। तभी वहाँ कैटी आ जाती है। ऐ खेत बो रहा है, चलकर देखूं तो क्या बो रहा है। ये कहते हुए कैटी खेत में जाती है और टैनी से पूछती है, ऐ टैनी, खेत में क्या उगा रहा रे? हाँ हाँ, तू जरूर फल वाले पौधे उगा रहा है ना? नहीं नन्ही मौसी, मुझे जुकाम बहुत रहता है, इसीलिए जुकाम ठीक करने की औषधि उगा रहा हूँ। चल झूठे, तुझे झूठ बोलते शर्म नहीं आती? आती है नन्ही मौसी, पर आकर चली जाती है। ये कहकर टैनी ठहाके मार कर हंसने लगता है और कैटी जल भुनकर वापस चली जाती है। मैं बच्ची हूँ इसलिए ऐसा कह रहा है, पर कहने दे, एक बार खेत में फल तो आने दे। मेरा नाम भी कैटी है, सारे फल चट कर जाऊंगी। कुछ दिनों बाद खेत में मिर्च के हरे हरे पौधे उगाते हैं और टैनी अपने दोस्त कैबू को खेत दिखाते हुए कहता है, देखो कितने बढ़िया पौधे उगाए हैं, इस बार तो खूब मिर्चें खाने को मिलेंगी। हाँ दोस्त, तुझे तो खाने को खूब सारी मिर्चें मिलेंगी, पर मुझे खाने को क्या मिलेगा? ये कहते हुए कैबू उदास हो जाता है। ए कैबू, उदास मत हो दोस्त, उधर देख क्या है। अरे ये तो मक्का के पौधे हैं, मुझे खाने को भुट्टे मिलेंगे। मजा आ गया। अब तो खुश हो ना दोस्त? हाँ, बहुत खुश हूँ। उधर कैटी भी खेत पर बराबर नजर रखती है और हर रोज छिपकर खेत देखने आती है। आहा, पौधों पर फल तो लगने लगे हैं, पर अभी कच्चे फल हैं। मैं कच्चे फल नहीं खाऊंगी, मैं इनके पकने पर ही इन्हें खाऊंगी, खूब खाऊंगी, सारे फल चट कर जाऊंगी। हाँ। इस तरह कैटी बहुत खुश हो जाती है और घर जाकर अपनी माँ से कहती है, माँ, टैनी के खेत में बहुत सारे फल लगे हैं, पर अभी पके नहीं हैं। फल कच्चे हो या पके, तुझे क्या करना है? हम बिल्लियाँ फल थोड़ी ना खाती है। पर मुझे तो खाने हैं, देखना मैं उसके सारे फल चट कर जाऊंगी। तो तुम चोरी करोगी तो सजा मिलेगी, समझी? पर फल तो मुझे खाने ही हैं। अब चुप कर और बाहर जाकर खेल। मगर कैटी पर तो फल खाने की धुन सवार थी, इसलिए वो माँ के समझाने पर भी नहीं मानती और एक दिन चुपके से खेत में घुस जाती है। अरे फल तो पक गए, लाल लाल फल हैं, बहुत मीठे और रसीले होंगे। आज तो मैं सारे फल खा जाऊंगी। ये कहकर कैटी उतावली होकर पौधों से लाल मिर्च तोड़कर खाने लगती है, मगर जैसे ही मिर्च खाती है तुरंत चीख उठती है। हाय, मर गई, मेरा तो सारा मुंह जल रहा है। कमबख्त टैनी ने खेत में फल नहीं, आग के गोले उगाए हैं। उसी समय वहाँ टैनी और उसका दोस्त कैबू आ जाते हैं। वे दोनों कैटी की मूर्खता पर हंसने लगते हैं। क्या हुआ नन्ही मौसी, तीखी मिर्च खाकर मुंह जल रहा है? लालच और चोरी का फल तीखा निकला शायद। मूर्ख बिल्ली, खाने से पहले देख तो लेती कि क्या खा रही हूँ। उनकी बातें सुनकर कैटी बहुत लज्जित हो जाती है और वहाँ से अपने घर की तरफ भाग लेती है। माँ, मुझे बचाओ, मेरे मुंह में आग लगी है, मुझे बचाओ माँ। उस दिन के बाद से कैटी खाने का लालच करना बिल्कुल छोड़ देती है और साथ ही अपनी माँ की हर बात मानने लगती है।